मैं आज फिर अपनी एक कविता के साथ प्रस्तुत हूँ, जिसका शीर्षक है कमरे में चाँद। इस कविता में मैंने फैंटेसी देने की कोशिश की है और आशा है कि आप मेरी इस कविता को भी वही प्यार देंगे जो आपने मेरी पिछली कविताओं को दिया। तो चलिए चलते हैं कविता की ओर। कंक्रीट की लंबी इमारतों का शहर, जहाँ संवेदनाएं मृत हो चुकी हैं, लोग अभी जिंदा हैं। कंक्रीट की लंबी इमारतों का शहर, जहाँ संवेदनाएं मृत हो चुकी हैं, लोग अभी जिंदा हैं। रात का दूसरा पहर, गहरा सन्नाटा। कभी धरती की छाती रौंदती, गाड़ियों के पहियों की आवाज़ और श्वानों के स्वर। कभी धरती की छाती रौंदती, गाड़ियों के पहियों की आवाज़ और श्वानों के स्वर। धीरे धीरे सन्नाटा गहराता जा रहा था। आंगन में चांद था और मैं थी अपने कमरे में। आंगन में चांद था, मैं थी अपने कमरे में, अधलेटी कलम और कागज़ में व्यस्त। अधलेटी कलम और कागज़ में व्यस्त गूंथ रही थी शब्दों की माला। इस बीच ना जाने चांद कब सरक कर आंगन से मेरी खिड़की में आ गया। इस बीच ना जाने चांद कब सरक कर आंगन से मेरी खिड़की में आ गया। वहीं से टकटकी लगा देख रहा था शब्दों की माला। कभी पीड़ा और अवसाद के बनते चित्र कल्पना के सागर में उमड़ती घुमड़ती ला रही थी दिल की गहराइयों से सीप और मोती। रात धीरे धीरे सरक तीसरे प्रहर की ओर जा रही थी। ना जाने चांद कब चुपके से मेरी कलम और कागज़ पर उतर आया। ना जाने कब चांद चुपके से मेरी कलम और कागज़ पर आ गया। मैं अनजान गूंथ रही थी शब्दों की माला। यकायक मैं चौंक उठी। शब्द मेरे कलम से निकलकर कागज़ पर गुम हो रहे थे। शब्द मेरी कलम से निकलकर कागज़ पर गुम हो रहे थे। आँखों में नींद न थी। मसली आँखें फिर पिरो दिए मोती, लेकिन वो भी गायब। मैं थोड़ी सी परेशान हैरान चारों ओर निहार रही थी। मैं थोड़ी सी परेशान हैरान चारों ओर निहार रही थी। तभी दूर गगन से खिलखिलाने की आवाज़ आई। मैं थोड़ा सा हड़बड़ाई। तभी दूर गगन से खिलखिलाने की आवाज़ आई। मैं थोड़ा सा हड़बड़ाई। देखा चांद हंस रहा था। देखा चांद हंस रहा था। शब्दों के मोती आकाश में पिरो रहा था। मैंने पूछा, हंसने और मोती चुराने का राज? वह शांत और उदास हो गया। मैंने पूछा, हंसने और मोती चुराने का राज? वह शांत और उदास हो गया और खिड़की से मेरे कमरे में आ गया। उसने आशीष का हाथ मेरे सिर पर फेरा। फिर हौले से बोला, सृजन की प्रक्रिया में ऐसे मत खो जाना। पीड़ा के सागर में मत डूब जाना तुम। मेरी तय की मंजिल तुम्हें अभी पानी है। मत उदास हो, लंबा सफ़र है, मंजिल अभी बाकी है। उम्मीद रखो, सुबह आने वाली है। मेरी आँखों के आंसू अपने हथेली पर रख, चाँद फिर दूर गगन में समा गया। धन्यवाद।